अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त मैं आपको एक ऐसी नायाब मंडी का मैं आपको विजिट कराने लगा हूँ। वीडियो मेरे भाई आपको कह रहा हूँ एंड तक आप देखेंगे ना, इंशाल्लाह मेरे भाई आपका दिल भी खुश हो जाएगा। जब रेट सुनेंगे मज़ीद दिल खुश होगा मेरे भाई। इतना इंतहाई मुनासिब आज जो रेट लगे हुए ना, आपकी सोच से ज़्यादा। जब मैं घर से निकला था, जो मेरी सोच में था ना यार मंडी यही रेट में ये हालात का, उससे कई गुना कम है। वो किस वजह से कम है मेरे भाई, सारी जानकारी आपको इसी वीडियो में ना डिटेल के साथ हम बताएंगे। और जानवरों की एज वगैरह सारा कुछ आपको तफसीलन बताएंगे ना मेरे भाई, आपको फिर समझ आएगा। अगर आप एक ऐसी मंडी का विजिट करना चाहते हैं ना, आप आ सकते हैं। क्योंकि मेरे भाई अभी आपके पास टाइम है ख़रीदारी करने का, क्योंकि जो दोस्त सीज़न लगाना चाहते हैं ना कुर्बानी के नाम, अभी आप मेरे भाई आप स्टार्ट करें। क्योंकि ये दिन जो है ना 15 to 20 दिन है। आप इसके अंदर आप ख़रीदारी करेंगे ना, आपको फ़ायदा होगा। जैसे मौसम बेहतर रहेगा ना, इनका रेट ना ऊपर चले जाएंगे। वैसे जो आपका दिल करे, जो आपका माइंड हो, आप उसी तरह करें मेरे भाई। बाकी आपको इंशाल्लाह इनका रेट भी बताऊंगा मेरे भाई, क्या रेट के लिए भाई लोग बताते हैं। अगर मेरे पास आते हैं ना, अब मेरे थ्रू भी फी जमा के मैं 200 रुपये इनाम लेता हूँ मेरे भाई, उसकी फुल जवाबदारी मेरी होगी। आप कल या परसों वाले दिन आप आ सकते हैं। मेरे ऊपर नंबर मौजूद है स्क्रीन के ऊपर, आप इन नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप करके आप मेरे पास भी आ सकते हैं मेरे भाई। कार्गो कराना चाहते हैं, कार्गो भी कर लेता हूँ मेरे भाई। अगर आना चाहते हैं अच्छी बात है, खुद आ जाए। मैं आपको दोस्तों को यही कहता हूँ, खुद आ जाइए। मंडी जो लगी हुई है ना मेरे भाई, मैं आपको बता दूँ ये डेरा गाजी खान की हफ्ते वाले दिन की यह मंडी है। मैं आपको इनके नस्ल की पहचान करवाता हूँ, रेट सुनवाता हूँ आपको। बाकी ये देखिए मेरे भाई, ये मैंने आपको बैक कैमरे से अल्हम्दुलिल्लाह आपकी नस्लें की आपको पहचान करवा रहा हूँ मेरे भाई। ये ऐसी माशाल्लाह ये मुख्तलिफ इसमें आपको नस्लें आपको देखने के लिए मिलेंगी। यार नकोड़े दिखाएं, और आपके सामने आप इनके नकोड़े, आप इनका फेस आप इनके ये देख रहे हैं ना। ये भाई लोग भी इनकी एज बताएंगे, रेट वगैरह भी बताएंगे। इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। इनके भाइयों से सारी बात आपको और पूछ के हम सुनेंगे आप, इंशाल्लाह आपको फ़ायदा ही होगा। और ये देखना मेरे भाई नस्लें चेक कर रहे हैं, बाकी भाइयों से रेट वगैरह पूछते हैं ये भाई लोग क्या बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भैया ये कितने मुंदरे हैं? हाँ, ये 15 मुंदरों का आप क्या मांग रहे हैं भाईजान? 16 हज़ार फाइनल कहाँ पे देंगे? फाइनल बताओ मुझे। 12 हज़ार के हिसाब से ये रेट किस वजह से कम है, ये मुझे ये बताएं। ये रेट किस वजह से कम है, क्यों इतना सस्ते दे रहे हैं जी? कस्टमर नहीं है, अच्छा इस वजह से आपके सस्ते दे रहे हो। इनकी उम्र एज क्या है? उम्र तकरीबन 2.5 महीने। 2.5 महीने। ये भी साथ ये भी आपके हैं। और देखें ये टोटल तादाद में पूरी अगर लाट हो रही कितनी हो जाएंगे? 30 दाने हैं। 30 दाने ये देखो मेरे भाई, और उम्र भी भाई ने बता दी है। और 12 हज़ार के हिसाब से देखो मेरे भाई, इतना मुनासिब लगे हुए हैं मुंदरे ना। मैं तो आपको कहता हूँ मेरे भाई अभी से खरीदारी करें, वही है 2-4 रुपये आप बचा लें, आपको ज़्यादा फ़ायदा ही होगा। ये देख लें मेरे भाई, ये भैया नस्ल कौन सी है? अबला के हैं ये गाल मोरे अबला इनको कहते हैं मेरे भाई। आप ये चेक कर रहे ना मेरे भाई, इतना रेट मुनासिब है मेरे भाई। अभी से खरीदारी ना करो तो फिर आपकी वजह से मर्जी है। बाकी चीज़ें मेरे भाई आपके सामने ये देख रहे हैं। मंडी का खुद भी विजिट कर सकते हैं, आप आ सकते हैं मेरे भाई। और मेरे थ्रू आएंगे जो आपकी सोच में रहेगा, उससे भी फिर भी मैं 2-3 हज़ार आपको सस्ता करा के दूंगा। आप ये भी मेरे भाई आप चेक कर लेना मेरे भाई रेट। और ये चीज़ें मेरे भी आप खुद पहचान करनी है। और ये लाट मैं दिखा रहा हूँ ना, ये इस भाई की मैंने पहले भी वीडियो लगा चुका हूँ। वो लाट मैंने सेल करो, ये वो मैंने कार्गो किया है, लेकिन इसके बाद फिर और मुंदरे आ गए। ये भाई फिर इनका क्या मांग रहा है? अस्सलाम वालेकुम भाईजान। भाईजान क्या हाल है? अच्छा भाईजान, अभी आपके पास कितने मुंदरे हैं? 35 मुंदरे। कौन कौन से हैं? अच्छा ये भी एक मुंदरे हैं और ये भी हैं। और कितने पहले सेल किया मैंने? 35 दाने थे ना। वो कहाँ पे मैंने क्या भेजे थे कार्गो जी? कहाँ पे भेजे थे? ट्रक से भेजा है, फैसलाबाद भेजे थे। हाँ ये देखो मेरे भाई, आप ये देख रहे हैं, ये भी इसी भाई की है। और ये भी हैं। और इनका भाई से पूछते हैं इनकी एज और इनका रेट क्या मांग रहे हैं। भाई इनका रेट क्या मांग रहे हैं आप? 13 मांग रहा हूँ, दोस्त 11 हज़ार के हिसाब से दे देंगे। 13 मांग रहे हैं। और देखो मेरे भाई 11 हज़ार के हिसाब। अगर देखो बात सुनो, देखो ये देख लो मेरे भाई,
देख रहे हैं मेरे भाई, नस्ल की पहचान खुद करने मेरे भाई। अच्छा आप मुझे ये बताओ भैया, अगर आप पूरी लाट का बता रहे हैं, जब कोई अगर 2 4 5 लिखा लेता है, 10 लेता है, 10 दाने गिनसन, 15 गिनसन, 5 गिनसन दे दे, कोई मुश्किल का नहीं। वो उनका रेट एक ही होगा या फर्क होगा रेट में? और कोई मुश्किल का नहीं, 2000 3000 छोड़े तो कोई मुश्किल का नहीं। नहीं लाट जो लेगा ना, उनका रेट क्या बोला आपने? 13 बोले, 11 यार अगर 5 10 लेता फिर क्या रेट होगा? कोई अगर अपनी मर्जी के निकाल चॉइस करता है फिर क्या होगा रेट? 12 फिर 12 हज़ार के हिसाब से ठीक हो गया। देखो मेरे भाई आधार ऊपर हो जाएगा, क्योंकि साफ बात है इसमें मुख्तलिफ है रेट फरन या कमी पेशी है। कमी पे कोई पर दोस्त आ, कोई मुश्किल का नहीं, 1500। अच्छा मेहरबानी मेहरबानी मेहरबानी, कमाल मेहरबानी मेरे ऐसी भाइयों से ना कोई मुश्किल का नहीं। भाई। ये देख मेरे इतना तावन कर रहे हैं ना भाई लोग आपके साथ। देखो जी मजीद भी तावन हो सकता है मेरा भाई, आप ये देख रहे हैं। कोई मुझे पर है दोस्त। अच्छा भाई ये मुझे बताएं रेट किस वजह से कम है, क्यों कम है? आप इतना सस्ता क्यों? मठा है, कोई सर्दी की वजह के आज चंगा पहाड़ों मिल रहा है जरा, हफ्ते के अंदर महीने बाद तेल माल मिलना है। अच्छा महीने के बाद ये कितने का हो जाएगा? ये 16 हज़ार देना मिल सकता है। सही बात है। अच्छा ये देख ले मेरे भाई, खुद इन भाइयों ने बातें की हैं आपके सामने, मैंने कोई भी बात नहीं की, जो भी बता रहे हैं अपने मुंह से वो भाई लोग बता रहे हैं। बाकी ये देखें मेरे भाई, यही कहता हूँ अभी से स्टार्ट करें, फार्मिंग करें मेरे भाई, जहाँ भेड़ों की फार्मिंग करें, जहाँ मुंदरों की रखें, आप रोजी के लिए रखें, आपको थोड़ा इजाफा भी होगा, फ़ायदा भी होगा। सस्ती मंडी डेरा गाजी खां की मेरे भाई। अब ये भी मेरे भाई आप चेक कर लेना, ये देखें माशाल्लाह हर मुंदरा यहाँ से आपको बेहतर और अच्छे अच्छा मिलेगा आपके सामने मेरे। अगर कार्गो भी चाहते हैं कार्गो भी आपको मिलेंगे, अगर आना चाहते हैं मेरे भाई आप आ भी सकते हैं। अच्छी बात है खुद ही आ जाएँ, अपनी मर्ज़ी की चीज़ें लेके जाए ना, आपको थोड़ा फ़ायदा ही होगा, बेहतरी होगा, आसानी होगी आपके लिए। मैं तो अपने दोस्तों को रिक्वेस्ट करता हूँ मेरे भाई आप खुद ही आ जाए, भाई से बात करते हैं क्या मांग रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, ये कितने मुंदरे हैं? 10 मुंदरे। क्या मांग रहे हैं? 16 फाइनल कहाँ पे देंगे? फाइनल बताओ। 12 हज़ार के हिसाब से। इनकी एज क्या है? एज की उम्र क्या है इनकी? 3 महीने है, 3.5 और 3 से 3 महीने क्या 12 हज़ार के हिसाब से आज मिलने वाला है मेरा भाई। इतना मुनासिब ये मंडी भरी हुई है माशाल्लाह। इस मुंदरों के आपके सामने कोई सौदाबाजी नहीं हो रही कि कहीं भी आपके सामने। ये देखो जानवर ज़्यादा कस्टमर गाहक है भी नहीं आपके सामने। ये भी आप मेरे भाई आप ये चेक कर लेना माशाल्लाह, क्वालिटी मेरे भाई आप खुद चेक करनी होगी। और ये चीज़ें मेरे भैया क्या मांग रहे हो भैया इनका? 15 हज़ार। फाइनल कहाँ पे देंगे? फाइनल बताओ, कमी पेशी एक पैसे की भी ना हो। 11 हज़ार के हिसाब से कितनी है? 25 है 11 हज़ार के हिसाब से। देखो मेरे भाई 11-12 हज़ार के हिसाब से लोग देने वाले हैं। उम्र 2 महीने 2.5 महीने 3 महीने तक उम्र है मेरे भाई, ये मैं आपको उम्र बता दें। ठीक है मेरे भाई, उम्मीद है मुझे मेरी वीडियो आपको अच्छी लग रही होगी। अगर अच्छी लग रही है तो लाइक शेयर मेरा हक बनता है। वीडियो तो आप दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पे फेसबुक पर लाजम शेयर किया करें। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, हमें देंगे इजाज़त।